to be proud of this. It's nothing to do with North India, South India, West India, East India. It is, we are Indians. And we, I mean, we need to feel proud about that. And England is so illustrious. But England were invaded by the Vikings, and the Europe was in the dark ages during the 9th century. They had nothing going on. So don't you think we should celebrate history? Absolutely, absolutely. Thank you very much. Thank you. Manisha, I need water, please. तो चियान विक्रम का हाल ही में PS1 के प्रमोशनल इवेंट में जो स्पीच दिया गया वो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जो कि हमारी हिस्ट्री के बारे में दिया गया, तो उस वीडियो को ही पूरा दिखाएंगे। तो आइए पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो चियान विक्रम जो है उन्होंने कहा कि जब कोलंबस ने अमेरिका का खोज भी नहीं किया था, तब हमारे पास भारत दुनिया की सबसे बड़ी नेवी थी। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। तमिल सिनेमा के ड्रीम प्रोजेक्ट पुनियन सेल्वन का पहला पार्ट 30 सितंबर को रिलीज होने जा रहा है और फिल्म का प्रमोशनल जोरों पर है। चोल साम्राज्य के इतिहास पर बेस्ड इस कहानी के बारे में बात करते हुए फिल्म के स्टार चियान विक्रम ने कुछ ऐसे कमाल की स्पीच दी जो कि भारतीयों के दिलों को छू जाएगी, क्योंकि हमारे इतिहास के बारे में उन्होंने कुछ ऐसा कहा। श्री रत्नम की एपिक फिल्म पोनियन सेल्वन पार्ट 1 इस फिल्म का शुक्रवार को थिएटर्स में रिलीज होने जा रहा है। सिनेमा फैंस इस फिल्म के फर्स्ट लुक से लेकर ट्रेलर के हर चीज़ को खूब तारीफ की है। सोशल मीडिया पर इस फिल्म को लेकर बहुत ज़्यादा जोरदार माहौल बना हुआ है। पोनियन सेल्वन की टीम इन दिनों जो है जोरदार इस फिल्म का प्रमोशन कर रही है। हाल ही में जहां इस प्रमोशनल इवेंट में चियान विक्रम ने एक बयान दिया, चियान विक्रम ने एक सवाल के जवाब में चोल साम्राज्य के राजाओं के गौरवशाली इतिहास पर जोरदार स्पीच दे डाली, जहां चियान विक्रम के इस स्पीच का वीडियो है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जहां एक सवाल पूछे जाने पर चियान विक्रम जो है भारत के गौरवशाली इतिहास के बारे में बात करते हुए और चोलों की जो उपलब्धि है, राजराज प्रथम की जो उपलब्धि है उनको गिनवाते हुए कुछ ऐसा स्पीच दिया। आप पहले वीडियो देखिए, फिर इसके बारे में चर्चा करते हैं। We all talk about the pyramids and how could they have possibly built it? How did they do it so many years ago? But do you know that in India, we have so many temples, but the highest, the one with the highest gopuram is there in Tanjavur, which is where the Chola dynasty had happened, and his role, Rajaraja Cholan, had built it. That particular temple has the highest gopuram in the whole world. The top stone alone, it's a single stone that weighs 80 tons. 80 tons, not 1 ton or 2 tons. And how did they do it? But do we know that? We all go to the pyramids, we go see the Leaning Tower of Pisa. Someone said something very nicely. He said, we are actually appreciating a building that doesn't stand. It's falling over and wow, let's take a picture, let's take a selfie, and we're getting excited. But we have temples today that stand and they didn't use plaster. Do you know that for this particular stone, they had to use a ramp, which was 6 kilometers long, which was pulled by bulls, elephants, and people. 6 kilometers long to get it up there without any machinery, without any cranes, without anything. And they didn't have plaster. It's withstood 6 earthquakes. You know what happens when an earthquake comes without plaster. What they have done is they have an outer wall. Then inside that, they have a corridor of 6 feet, which is an open, just a corridor. And then they have another structure inside, which goes all the way to the top, which is why they can withstand earthquakes, which is why they stood so long. So these are all things that we need to know about. This particular king has built 5,000 dams in his time, and he's made a water management ministry in that time. He's had elections for the village leaders. He's asked them to name cities after women. Why should it only be men? Why can't it be named after a queen? And they've had hospitals, free hospitals, and he actually brought loans. I mean, he used to give loans. He used to help people get dignity, not just throw money around. So this is something that's so illustrious. And this happened in the 9th century. I'm sorry, I'm taking so much time. No, happened in the 9th century when the rest of the world, you talk about superpowers today, the 9th century, all this happened when we had the biggest maritime naval thing in the world. And it went all the way to Bali, all the way to Malaysia, and went till we sent emissaries to China. And you know what was the superpower doing then? America hadn't been discovered by Columbus till 500 years later. So think about our culture, think about how advanced we were. We need to be proud of this. It's nothing to do with North India, South India, West India, East India. It is, we are Indians. And we need to feel proud about that. चियान विक्रम ने कहा कि हम पिरामिड देखने जाते हैं, झुकी हुई पिसा की मीनार देखने जाते हैं। किसी ने एक बात अच्छी कही कि आप असल में ऐसी बिल्डिंग को अप्रिशिएट कर रहे हैं जो कि असल में खड़ी नहीं, जो गिर रही है। हम जाकर वहाँ फोटो खिंचाते हैं, सेल्फी लेते हैं और एक्साइटेड होते हैं, लेकिन आज भी हमारे यहाँ मंदिर है जो गौरव से खड़े हुए हैं, उन्हें बनाने में कोई प्लास्टर का यूज़ नहीं किया गया है। विक्रम जिस मंदिर के बारे में बात कर रहे हैं वो तंजावुर के बृहदेश्वर मंदिर, जो कि राजराज प्रथम के द्वारा बनाया गया था, जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया है। ग्रेनाइट से बना यह मंदिर दुनिया भर में अपनी तरह इकलौता मंदिर है और तमिल आर्किटेक्चर का एक शानदार उदाहरण है।
विक्रम ने अपने इंटरव्यू में बात करते हुए कहा कि इसका जो एक पत्थर है जो कि इसके गुबंद में लगा हुआ है ऊपर में मंदिर के शीर्ष पर, उसको ले जाने के लिए चोल राजा द्वारा एक रैंप बनाया गया था जो कि 6 किलोमीटर लंबा था। इसे बैल हाथियों द्वारा और इंसानों द्वारा खींचा गया था 6 किलोमीटर तक ऊपर पहुँचाने के लिए। आप सोच सकते हैं आपकी बिना किसी मशीनरी के बिना किसी क्रेन के उस पर प्लास्टर तक नहीं लगा था। उसने 6 भूकंप झेले हैं। मतलब ज्ञान विक्रम ये कहना चाहते हैं कि वेदेश्वर मंदिर जो तंजावुर में स्थित है जिसे राजराज प्रथम के द्वारा बनाया गया था उस मंदिर के आसपास 6 भूकंप आ चुके हैं, फिर भी वो मंदिर अपने लेकिन आज भी वो अपने आधार से 1 डिग्री भी नहीं झुकी है या फिर नहीं खिसकी है। तो आप सोच सकते हैं कि जो इंजीनियरिंग जो की गई होगी उस समय वो किस लेवल का रहा होगा। आज तक की जो मशीनें आज उपलब्ध है जो नई नई तकनीकें उपलब्ध है उसमें भी वो जो ऐसा मंदिर नहीं बनाया जा सकता। तो ज्ञान विक्रम के बयान को और आगे बात करते हुए पहले हम ये आपको बताते हैं कि वृहदेश्वर मंदिर जो कि तंजावुर में राजा राज प्रथम द्वारा 9वीं शताब्दी में बनाया गया था, यह मंदिर जो है इसकी जो नींव है उसको बनाया नहीं गया था। आप ये तो हमेशा जानते होंगे कि किसी भी इमारत को ऊंचा बनाने के लिए और उसे मजबूती से हमेशा से खड़ा रहने के लिए उसकी नींव को अच्छा बनाना पड़ता है, लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि तंजावुर में वृहदेश्वर मंदिर का नींव ही नहीं रखी गई थी, उसे सपाट जमीन पर बनाया गया था। और आप सोच सकते हैं इस मंदिर को बनाने के लिए कोई भी प्लास्टर का कोई भी सीमेंट का उपयोग ही नहीं किया गया, जो कि आप ज्ञान विक्रम के इंटरव्यू में भी सुन सकते हैं और ये सच है। तो आप सोच सकते हैं कि इसको पजल टेक्निक से बनाया गया था जहां इसमें पत्थरों के ग्रेनाइट्स के ब्लॉक्स के इस्तेमाल के जहां इस मंदिर को पजल टेक्निक से बनाया गया था। तो आप सोच सकते हैं उस समय की इंजीनियरिंग का लेवल किस हद तक रहा होगा कि 80 टन पत्थर को 16 मंजिला इमारत के ऊपर में रखने के लिए। तो आप सोच सकते हैं इस मंदिर का जो ऊँचाई है वो 16 मंजिला इमारत के बराबर है। तो आप सोच सकते हैं कि 80 टन पत्थर को 16 मंजिला इमारत के ऊपर में रखने के लिए सोचिए उन्होंने क्या इंजीनियरिंग का उपयोग किया होगा। तो इसमें उन्होंने कहा कि 6 किलोमीटर की लंबी रैंप बनाई गई थी जिस उस समय हम बात करते हैं कि पीजा के मीनार के बारे में, गीजा के पिरामिड के बारे में, लेकिन भारत के राजाओं द्वारा ऐसे ऐसे गौरवशाली इंजीनियरिंग की गई, ऐसे ऐसे वस्तुकला का निर्माण किया गया जिसे अगर हम ढूंढने निकले तो हमें बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप बोल सकते हैं कि 80 टन पत्थर को ऊपर ले जाने की क्या आवश्यकता थी, वो भी उनकी इंजीनियरिंग का हिस्सा थे, इसीलिए जो है 80 टन के पत्थर को उसके ऊपर में रखा गया है। तो आप देख सकते हैं कि किस टेक्निक से उन्होंने इस मंदिर को बनाया होगा। जहां ये मंदिर जो है 6 भूकंप को झेल चुका है तब भी इसकी जो नींव है वो 1 डिग्री भी नहीं झुकी या नहीं हिली। और ज्ञान विक्रम का कहना यही है कि हम पीसा के झुके हुए मीनार देखते हैं, हम गीजा के पिरामिड देखते हैं जो कि धीरे धीरे नष्ट होते जा रहे हैं, झुकते जा रहे हैं, उनकी नींव में कुछ न कुछ अंतर दिखता जा रहा है, लेकिन यहां देखिए 1 डिग्री भी झुकी नहीं हुई 6 भूकंप को झेलते हुए 1000 वर्ष से गौरवशाली ये मंदिर खड़ा हुआ है। सोचिए हमें अपने आप में कितने गौरव होना चाहिए, हमारी इंजीनियरिंग कितनी हाईएस्ट टेक्निक पर रही होगी। जी आप 9वीं शताब्दी में इतने सारे जो आधुनिक जो हम लोग नियम बनाते हैं जो कानून बनाते हैं वो 9वीं शताब्दी में ही हमारे भारत के बड़े बड़े राजा महाराजा द्वारा उससे भी अच्छा उस तरह का पालन किया जा रहा था, वैसे राज्य बनाए गए थे जो कि आज के हमारी सरकार जो डेमोक्रेटिक जिसे हम लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं वो भी नहीं कर पाती। वो देखिए अब राजशाही शासन में वो करके दिखाए थे। स्त्रियों का सम्मान भारत के परंपरा में हमेशा से ही रहा है। इसके बाद विक्रम ने ज़्यादा समय लेने पर माफ़ी मांगी और फिर आगे बोलना शुरू किया कि 9वीं सदी में ये सब हो रहा था, आज आप सुपर पावर्स की बात कर रहे हैं, आज आप अमेरिका यूरोप कंट्रीज़ की बात करते हैं, तब हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी जल सेना थी, यानी जो हमेशा से प्रसिद्ध है कि जो चोल साम्राज्य है वो अपनी नेवी के लिए जाना ही जाता है। हमारी सबसे बड़ी जल सेना थी वो बाली मलेशिया चीन तक गई। आपको पता है कि तब ये सुपर पावर्स क्या कर रहे थे, अमेरिका इसके 500 साल बाद कोलंबस के द्वारा खोजा गया था, तब कोलंबस को अमेरिका मिल भी नहीं रहा था। विक्रम ने आगे कहा कि हमने अपनी इन विरासतों को फिल्मों पर उतारना चाहिए, इस पर हमें गर्व करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हाँ हमारी संस्कृति के बारे में हमें सोचना चाहिए, सोचिए कि हम कितने एडवांस थे, हमें इस पर गर्व होना चाहिए। इसका नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया, वेस्ट इंडिया और ईस्ट इंडिया से कोई लेना देना नहीं है, हम भारतीय हैं, हमें इस पर गर्व होना चाहिए, हमें अपने आप को तोड़ना नहीं चाहिए। और इंग्लैंड जो कितना शानदार है उस पर, इंग्लैंड पर वाइकिंग्स के हमले चल रहे थे 9वीं सदी में, यूरोप में डार्क एज था, वहाँ कुछ चल ही नहीं रहा था। तो आपको लगता है कि हमें अपने इतिहास को सेलिब्रेट करना चाहिए। भारतीय सिनेमा से जुड़े कुछ बड़े बड़े एक्टर्स जब हमारे इतिहास पर गौरवशाली स्पीच देते हैं, जब हमारे इतिहास के गौरव के बारे में बात करते हैं, उन्हें खुद गर्व होता है भारतीय होने पर, तो ये जो सुनने में बहुत अच्छा लगता है। आज के युवा जो उनको फॉलो करते हैं उन्हें भी अपने इतिहास से कुछ सम्मान मिलता है क्योंकि वो अपने आइडियाज़ को फॉलो करते हैं। और वहीं अगर आप बॉलीवुड की बात करें तो फिर बॉलीवुड में क्या है, अपने धर्म के नाम पर मजाक बनाया जाता है, हिंदुत्व को हमेशा से मजाक बनाया जाता है, ब्रह्मास्त्र में देख लीजिए, यहाँ तक कि राम सेतु का टीजर तो रिलीज किया गया है लेकिन देखते हैं क्योंकि बॉलीवुड जो है अपना ही प्रोपेगेंडा दिखाता रहता है।